पाली जिले के एकमात्र रेलवे जंक्शन मारवाड़ जंक्शन पर चलती ट्रेन पोरबंदर एक्सप्रेस में एक यात्री की अचानक तबीयत बिगड़कर बेहोश हो जाने से उनके परिजनों द्वारा मारवाड़ जंक्शन स्टेशन आने पर राजकीय अस्पताल मारवाड़ जंक्शन लाया गया, भर्ती कराया गया। सूत्रों के अनुसार उक्त युवक वाकानेर से मुजफ्फरपुर जा रहे थे। अचानक मारवाड़ जंक्शन रानी स्टेशन के बीच 19 वर्षीय निकेश पुत्र शत्रुघ्न सहानी की तबीयत बिगड़कर बेहोश हो गया। तो वहीं मारवाड़ जंक्शन राजकीय अस्पताल में बेहोश यात्री का उपचार जारी है, जहां उसकी हालत गंभीर बनी हुई है। चिकित्सक उनके उपचार में जुटे हैं।